तिस्मार खा, मेरे सामने गूंगे बन जाते हैं और तू मेरे सामने बहस कर रहा है। हाँ, अबे दो कौड़ी के लौंडे, तुझको अपनी औकात मेरे जूतों पर पड़ी धूल से भी कम दिखाई देगी, समझा? अरे चुप कर, शर्म तो तेरे को आनी चाहिए। आज बचाऊंगा, कल कौन बचाने आएगा तेरे को? और इनकी निशानी है डूबती नैया। बजाओ ताली। Enemies ahead! ओपन चैलेंज। तेरा घर इसमें चले जाएगा पूरा। शूज देख।